हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम जा रहे हैं अपनी बाइक की सर्विस कराने। इस बाइक का इंजन हो गया ख़राब। इस बाइक को ठीक कराने जा रहे हैं। हम जा रहे हैं बाटा की सबसे फेमस मार्केट है बाइक मार्केट बाटा पे। तो वहाँ जाते हैं, इस बाइक को ठीक कराते हैं, देखते हैं इसमें कितना पैसा लगता है और आपको दिखाते हैं कि कैसे वो उसके इंजन को ठीक करते हैं। अभी तो मैं इसकी बाइक की आवाज़ सुनाता हूँ मैं। फ्रेंड्स तो देखो, अब बाइक की आवाज़ ऐसी है और अभी हम ठीक करवाएंगे जब बाइक को, उसके बाद देखेंगे इसके बाद कैसी होगी। और दोस्तों ये हम पहुंच चुके हैं बाटा, यहाँ पर स्पेशल बाइक का काम होता है। यहाँ पे होता है बुलेट का काम, बस जो बुलेट का काम होता है, व्हील वगैरह चेंज करवाने हो आदि। मौसम ख़राब के चक्कर में काफ़ी भीड़ कम है, नहीं यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ होती है संडे के टाइम पे। आज संडे का दिन है और हम करवा रहे हैं इस पर फरीदाबाद ऑटोमोबाइल्स पे। यहाँ की फेमस दुकान है ये विमल ऑटो सेंटर, सबसे बड़ी दुकान है यहाँ की। तो ये आपका बाटा है, पूरा बाटा का फ्लाईओवर। मेरे अकाउंट में थोड़ा सा पैसा डाल दें, सारा सब चोरी करते हैं। और ये हमारे बाइक का हेड खुल चुका है। और मनीष जी हमारे यहाँ की टेक्निकल है। अरे भाई का नाम मनीष है, ये इंजीनियर है, इसकी इंजीनियरिंग कर रहे हैं। और आप देखते हैं ये गाड़ी का हाफ इंजन होने वाला है। मेरी एक अम्बानी जी से गुजारिश है, मोदी जी से, पैसों की थोड़ी सी बहुत तंगी आ गई है। अच्छा, कृपया करके मेरे को एक नई बाइक दिला दीजिए। इस बाइक को ठीक कराते कराते ना मेरा जेब खाली हो गया। अब तक ये बाइक ठीक नहीं हो रही। अम्बानी जी प्लीज़ कुछ पैसे दे दीजिए। यही कोई ज़्यादा नहीं, यही कोई 2-3 करोड़ रुपए दे दो बस। 2-3 करोड़ नहीं, 2-3 करोड़ नहीं, 1 लाख। हाँ तो 1 लाख ही अम्बानी जी, आपके लिए 1 लाख वैसे भी कुछ नहीं है। आप सेकंडों में गवा लेते हैं 1 लाख को। देखो जी, गरीब भाई बहुत तगड़ी हम लोगों पे। मोदी जी से रिक्वेस्ट करी हमने, पेट्रोल थोड़ा सस्ता कीजिए। इतनी बड़ी टंकी में 2 लीटर पेट्रोल डलवाया हमने बस। गरीब भाई बहुत ज्यादा है। अब मोटरसाइकिल तो ला ना पाए, वो ठीक होने पड़ी, इसलिए हम यहाँ डायरेक्ट टंकी उठा लाए। कुछ कहना चाहोगे? बस मोदी जी से गुजारिश है कि 1 लाख रुपए दे दो बस। 1 लाख चाहिए बस। हाँ बस मुझे मेरी बाइक चल जाए और मैं थोड़ा बहुत पैसा कमा लूँ, बाइक से ड्यूटी कर लो अपनी। भगवान बहुत गरीब आदमी हूँ भाई, बहुत गरीब आदमी। मोदी जी एक 8 कट्टा दिला दे हैं। मोदी जी एक स्प्लेंडर दिला दो। ऐसा हाई पेट्रोल से डलवाया मैं। अब कुछ पूछ रहा हो छोरा, बता दो एक बार। अब दुआ ना देगी गाड़ी आगे चल के 10-1 दिन में दिन लग जा, फिर हम बैठे ना। सही बताओ, पूछ लो भाई, क्वेश्चन पूछ लो। और कुछ ऐसे 3 बंदे जाएंगे सब हम, जो यहाँ पे नहीं जाएगा। यहाँ पर नहीं आएगा 3। अभी तो कह रहे मैं बैठा हूँ तो 3 तुम तो यहाँ पे यहीं से हम तो 3 बंदे सोच रहे यार, तो इंजन तुम आ गए इंजन बंद को, तो मैं 3 बंदे जा करेंगे इस पे यार। मजाक था भाई, डोंट बी सीरियस, जस्ट किडिंग ब्रो। 30-40 रुपए भगाएंगे, डबल सवारी वाला बैठा नहीं। अच्छा कंडीशन रहेगी ये भी है। मेरे पास तो बुलेट है, अपन तो बुलेट में जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग ने बाइक ठीक करवा ली है। कल हम शूट कर नहीं पाए थे, बाइक ठीक होने में लग जाता टाइम काफ़ी ज़्यादा, रात हो गई थी हमें। तो अब मैं इसको आपकी आवाज़ सुनाता हूँ कि आवाज़ कैसे दे रही है। अब ये बाइक कैसी आवाज़ दे रही है और ना भी धुआं दे रही है। दिखाओ एक बार क्या इसको, निकाल साइलेंसर को बोल रही है।